अगर हमें एलोवेरा के पौधे को छोटे से बड़ा बनाना हो और बड़े से बहुत बड़ा बनाना हो तो इसके लिए कुछ ऐसी बातें हैं जो मेरे अकॉर्डिंग हम सबको पता होना चाहिए अगर हम पौधे को एक कंटेनर में लगाने जा रहे हैं। तो सबसे पहले अगर किसी के पास पौधा नहीं है तो वो कहाँ से लाए, तो आप अगल बगल में जिनके पास एलोवेरा का पौधा है वहाँ देखो, या फिर अगर ऐसा नहीं है तो नर्सरी पहुंच जाओ। अब पौधे को कैसी मिट्टी में लगाएं, तो ऐसी मिट्टी में जिसमें पानी बिल्कुल न रुके। हमने जो मिट्टी लिया है उसमें लिया है 3 पार्ट मिट्टी, 2 पार्ट खाद और 5 पार्ट सैंड बालू। नेक्स्ट बात आता है सनलाइट। तो एलोवेरा के पौधे को धूप तो पसंद है, लेकिन तेज धूप से इसके पत्ते पीले ब्राउन ऐसा कलर का होने लगता है और उसमें जो जेल है, गुदा जो है वो भी कम हो जाता है। तो हाफ